पागल हो रहा, बहुत दम है तो। टायर में भी दम है बहुत, टायर में भी दम है। नहीं, सब में दम है, सब में दम है, सब में दम है। हर चीज़ बढ़िया है उसके पास। आ गया भैया। बजरी कहाँ ही उतार दे रहे ऊपर ही यार। तो तो पानी है। बोतल कहाँ घुसेड़ दी रे फिर तूने? बोतल चोरी भी करवा दे रहा है तू तो। किसने पी ली? तो हो गई यार, पी तो होगी किसी ने जब चोरी कर ली। हाँ, जैसी जगह पे भेज दिया ट्रैक्टर यार। नहीं गीलन है। हाँ, टायर पड़ेंगे टायर। हाँ, 14 के बहुत बढ़िया चलेंगे। और ट्रैक्टर लोड मान के चलेगा फिर। रोड साला बराबर जगह कूदता है मारे तो खाली ट्रैक्टर टायर होंगे कभी कूदेगा ही। 13 के पड़वाना टायर फिर कूदेगा ही। चल ले आगे ले एक बार, तो पीछे ले जो बढ़िया दीजिए आप तो। अरे आगे लेना, काटे काटते हुए। कितना क्विंटल बचा है? मेरा तो माल बचा है, इतना नहीं गैस आ रहा है यार। इधर उधर ये रुक जाना अभी। इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। मेरे चैनल इस कटीमा सिटी होम को